मॉर्निंग आज बहुत दिन पर गोटे ब्लग्स आसो आज तो बांधे 2 दिन है कंटिन्यू वर्षा होता आज तृतीय दिन टी वर्षा कमी सी बीच बुला देखिए सी बीच चलो आज कंटिन्यू 2 दिन वर्षा पर आज घर टे बाहर बाहरी आसचे अब सी बीच आड़े बुलाया आसते कौन कंडीशन अच्छे ऑफिस मुँह मारदे आसली ऑफिस खोला खोली चलती अब सी बीच आड़े बुल बुली आस बापरे पानी पूरा फुल पानी माने पूरा बीच पूरा पानी बुड़ी जाइए जस्ट आम बीच पाखी जाए जस्ट पाखर पूर्वर अच्छे पूर्व पानी केमती बहुत जोर ए बीच आरंभ हो गला एटा हम पारादीप सी बीच केतले आरे भल भिडियोटे भल पाग देखले दबा बहुत भल जिनस अच्छे ये हमर साइंस पार्क अच्छी आठी आमर देखि पाउथिबे डेवलपमेंट होउछे बे पारादीप सी बीच रो जेते क्लाइमेट भल नै से लोक क्राउड ना ये टाइम क्राउड बहुत होंगे किए टिकटॉक शूटिंग करे किए इंस्टा शूटिंग करे किए रील शूटिंग करे मैंने जोग फोग तो एक्सरसाइज करते ये बहुत क्राउड हुए आज जेहेतु पाग टे खराब अच्छी तेणु क्राउड बहुत कम अच्छी देखो स्टाच्यू सब जोगर स्टाच्यू होती भल भिडियोटे यार आसो देखिए टाइम धारी कर काढ़ा नाउ सी बीच इज हियर अरे बाप रे आई लव पारादीप आई रियल लव पारादीप अब ये पारादीप सी बीच जस्ट व्यू एमती किसी व्यू अच्छे यहाँ हूँ पारादीप सी बीच पानी देखो सी बीच बाली पानी आम भर जावा देखा केमता कौन कंडीशन अच्छी पारादीप सी बीच मेन गेट एंट्री गेटा एबे हम सी बीच भीतर को एंट्री कले देखो तुम तो ये जगह देखी थी ना ये बहुत सब माने फोटो फोटो उठाने समस्या ये आमर बात्यार जो लोक मरी शहीद एटा कराइला पानी से देखो आगे पानी देखो गाड़ी पानी पशि पशिकी जाऊँ छुआंकर चिल्ड्रेन पार्क एठी भी पूरा पानी फुल समुद्र कथा कह चलो गाड़ी टे भलसे कर पार्किंग करदे पहुँचले सी बीच कूल सी बीच पाक जाऊँगी सुखुनि किसी सी बीच पाक ही हेनी कारण से गले पानी बदा हवा जा पड़ो कारण से पाखर ही पानी गोटा फुल है समुद्र छोटिया समुद्र पार है बड़ समुद्र नहीं
भिडियोटी भल लगे तेज लाइक करूँ, शेयर करूँ एंड कमेंट्स करूँ। आप नेक्स्ट भल भल भिडियो चेष्टा करिए।